हेलो हाय फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। आज मोर किराना सॉप लुक ये अच्छी देखते ये घर में सजाई और नुआ स्टक भर पड़े आमर दुकान इपीर हूँ 5 टंकिया माल आस डिस्प्ले रखीदे अलग जिन मुझे बक्स रखी घर रखी ये नेक्स्ट जिनस आमर कौन ब्रुकबॉन्डर ताजा टी आ 30 टंकिया वाला देखो ब्रुकबॉन्डर ताजा टी 30 टंकिया वाला पाउच आसम नेक्स्ट जिन ब्रुकबॉन्डर नॉर्मल 10 टीटा आम 40 टंकिया वाला आर भी डिस्प्ले रखाई बड़ा जिन रखा आज लुकटा ये अच्छी मोर दुकान माहौलटा आउ नेक्स्ट जो आईटीसी कंपनी जहाँ जहाँ प्रॉडक्ट आस गुड़ाए जिन आसबार अच्छी जहाँ आसिले आमर डिस्प्ले रखा बड़का जिन गोदाम रखा थैंक यू ये विभिन्न किराना आइटम विषय जानापी लो इन्वेस्टमेंट आउ केमी लो इन्वेस्टमेंट कर ग्रोथ करेंगे से विषय जानापी मो किराना चैनल जो आमर अच्छी मो चैनल टी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करूँ। थैंक यू।